गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। आज हम क्या पढ़ेंगे? आज हम पढ़ेंगे चैप्टर फोर्थ फोनिक साउंड ऑफ आई। क्या पढ़ेंगे? फोनिक साउंड ऑफ आई। तो आज हम पढ़ते हैं फोनिक साउंड ऑफ आई। फोनिक साउंड ऑफ आई। तो जब हम फोनिक साउंड ऑफ आई पढ़ेंगे तो इसमें साउंड किसका निकलेगा? इसमें निकलेगा साउंड ई का, छोटी ई का। किसका निकलेगा? छोटी ई का। तो सबसे पहले आपको यही देखना है, जब इनके साउंड के वर्ड को हम स्पीक करते हैं तो साउंड किसका निकलता है? साउंड किसका निकलता है? ओके, तो सबसे पहले तो आपको यही देखना है कि इसमें साउंड किसका निकल रहा है। तो इसमें साउंड किसका निकलेगा? इसमें निकलेगा छोटी ई का। किसका निकलेगा? ई का निकलेगा। ओके, तो हम देखते हैं रीड द साउंड ऑफ आई। हम पढ़ते हैं साउंड ऑफ आई, फोनिक साउंड ऑफ आई। ये क्या है? ये किसका वर्ड है? ये वर्ड है साउंड ऑफ आई का। किसका है? आई का वर्ड है। तो इसमें इसको जब हम स्पीक करेंगे तो इसमें देखना है आपको कि साउंड किसका निकल रहा है। क्या देखना है? आपको देखना है कि इसमें साउंड किसका निकल रहा है। ये क्या है? जीप। क्या है? जीप। तो जीप जब हम इसको स्पीक कर रहे हैं तो इसमें साउंड किसका निकल रहा है? ई का निकल रहा है। किसका निकल रहा है? ई का निकल रहा है। जैसे हम स्पीक करते हैं जीप तो किसका निकल रहा है? ई का निकल रहा है। साउंड ऑफ ई, जीप। LIP, लिप। किसका साउंड निकल रहा है? ई का निकल रहा है। लिप। फिग, जीप, लिप, फिग, पिग। तो आपको क्या करना है? आपको इनको स्पीक करके देखना है। क्या देखना है? स्पीक करके देखना है कि इसमें साउंड किसका आ रहा है। तो साउंड ऑफ आई में साउंड किसका आता है? ई का आता है, छोटी ई का आता है। ओके, तो अब हम इनको स्पीक करते हैं जीप, लिप, फिग, पिग, विंग, विग, निप। किसका आ रहा है साउंड? ई का आ रहा है। किसका आ रहा है? ई का। जिप, लिप, फिग, पिग, विग, निप, पिन, बिन। किसका आ रहा है? ई का आ रहा है। किसका आ रहा है? ई का। हिले, इसमें क्या आ रहा है? आई आ रहा है। HILLDICE। तो ये वर्ड किसके हैं? ये वर्ड साउंड ऑफ आई के हैं। RING, रिंग, फिश, डिश, हिले, रिंग, फिश, बिन, पिन, निप, विग, जिप, लिप, फिग, पिग। ओके, तो जब हम इनको स्पीक कर रहे हैं साउंड ऑफ आई के वर्ड्स को जब हम स्पीक कर रहे हैं तो इसमें साउंड किसका निकल रहा है? इसमें साउंड निकल रहा है आई का। किसका निकल रहा है साउंड? आई का निकल रहा है। ओके, नेक्स्ट हम देखते हैं रीड एंड लर्न। आपको क्या करना है? इनको रीड भी करना है और क्या करना है? आपको इनको अच्छे से घर पे स्पीक करना है। क्या करना है? रीड एंड लर्न। और हम इनको रीड करते हैं और लर्न करना है। फिश, FISH, फिश, इश, विश, WISH, विश, डिश, रेडिश, फिश, वेनिश, स्क्वेरिश, बेनिश। इसमें साउंड किसका आ रहा है? इसमें साउंड आ रहा है ई का। किसका आ रहा है?
WISH विश, DISH डिश, RADISH रेडिश, PISH पिस, VANISH वेनिस, SQUISH स्क्वेरिश, BANISH पेनिस। तो इसमें साउंड किसका निकल रहा है? इसमें साउंड ई का निकल रहा है। इस ISH, तो इसमें साउंड किसका निकल रहा है? ई का निकल रहा है। हिंदी वर्ण ई का निकल रहा है। तो फोनिक साउंड ऑफ आई के जब हम वर्ड स्पीक कर देंगे तो इसमें साउंड किसका निकलेगा? इसमें साउंड ई का निकलेगा। किसका निकलेगा? ई का निकलेगा। ओके, तो आपको ध्यान रखना है कि इसमें साउंड किसका निकलेगा और साउंड किसका निकल रहा है। जब आप इसको स्पीक कर रहे हो तो इसको साउंड किसका निकल रहा है। जब इन वर्डों को बार बार स्पीक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसमें साउंड किसका निकल रहा है, साउंड किसका आ रहा है। ओके, तो आपको आज घर पे क्या करना है, जो फोनिक साउंड ऑफ आई के वर्ड है, जो फोनिक साउंड आई है, उनको बार बार घर पे क्या करना है? अच्छे से स्पीक करना है। क्या करना है? अच्छे से स्पीक करना है। इनको बार बार आप स्पीक करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये फोनिक साउंड आई के वर्ड्स हैं। ओके, तो आप क्या करोगे? इनको अच्छे से घर पे स्पीक करोगे। क्या करोगे? इनको घर पे अच्छे से बार बार क्या करोगे? स्पीक करोगे। जिप, लिप, फिग, पिग, विग, निप, पिन, बिन, ऐसे इन सबको क्या करोगे? अच्छे से स्पीक करोगे। ओके, जब आप इनको अच्छे से स्पीक करोगे तो आपको पता चल जाएगा ये फोनिक साउंड ऑफ आई के वर्ड है। ओके ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल हम पढ़ेंगे नेक्स्ट चैप्टर। ओके, आगे का हम कल पढ़ेंगे। ओके ओके, थैंक यू बच्चों।